गाँव मतदाताओं का है, मन की बात जानना चाहेंगे। आपका क्या नाम है? हीरा राम। आपके गांव में माहौल किस तरह का है और क्या किस तरह का है? कौन सी पार्टी की ओर से ज़्यादा माहौल तो जनता परिवर्तन चाह रही है। जनता परिवर्तन चाह रही है? बिल्कुल चाह रही है। क्यों क्यों परिवर्तन चाह रही है? कोई कारण है? परिवर्तन होना चाहिए। नहीं, होना चाहिए एक अलग बात है, और होने का एक चीज़ कारण भी होता है। कारण भी है। बताओ क्या क्या होता है? कारण अब 10 साल में सांसद हो रहे या कुछ नहीं, काम तो कुछ कराया नहीं है। अच्छा, कोई कामयाब नहीं है 10 साल में आप? कुछ नहीं। क्या माहौल है चुनाव को लेकर? जो मुख्य दो पार्टियां फिलहाल तो यहाँ पे है, उम्मीदवार है, सभाएं ले रहे हैं, घूम रहे हैं और मतदाता ले रहे हैं, दावे कर रहे हैं। आप बताओ कि माहौल किस प्रकार है? जनता, हाँ, जनता का विधान क्यों, क्या कारण है? कभी छोड़ियो हाँ, जो पानी की समस्या है, मतलब मीठा पानी जो नहर वाला आ रहा है, वो पिछले 10 साल में कुछ आपके बड़ी। हाँ, आप बताएं क्या नाम आपका? संदाराम जी, बताओ हमें कई रुझान है कांग्रेस है। जनता का मन में क्या है? कांग्रेस। अच्छा, मतदाता कांग्रेस चाहते हैं? कांग्रेस कांग्रेस चाहते हैं? हाँ। कई कारण है कांग्रेस में? कई कारण गगन सिंह कई करे 10 साल करे कई कि याद है थाने कराए हुए की को करे बड़े पाइपलाइन को करे ने जामा सामा समय को करे नहीं। है ना? हमें तो करे मैं कई था पर हाल नहीं, हमें चुनाव मत गणे चुनाव में पद दे ली नहीं। अच्छा, आप नौजवान हो, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।